अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम सोशल मीडिया ट्रिक है। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आईफोन के अंदर जब भी हम किसी का व्हाट्सएप का स्टेटस देखने लगते हैं तो व्हाट्सएप का स्टेटस देखने के दौरान अगले बंदे के स्टेटस की बिल्कुल भी हमें आवाज़ नहीं आती। आज की वीडियो में 3 मुख्तलिफ तरीके आपको बताऊँगा जिनसे आप अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी करना। यहाँ पे दे सकते हैं, यहाँ पे मैं किसी का भी यहाँ पे स्टेटस देख रहा हूँ तो यहाँ पे मुझे बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही। यहाँ पे दे सकते हैं मेरी जो मोबाइल का वॉल्यूम है वो भी बिल्कुल फुल है, उसके बावजूद जो है यहाँ पे स्टेटस जब भी किसी का देखता हूँ तो आवाज़ नहीं आती। यहाँ पे 3 मुख्तलिफ सेटिंग आपको बताऊँगा। पहली सेटिंग तो ये होती है, आपने यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद आपने मोबाइल को ऊपर की जानिब स्क्रॉल करना है, जो आपकी सेटिंग होती है आपने उस जगह पे आ जाना है। यहाँ पे आपने देखना है कि कहीं आपके मोबाइल की जो वॉल्यूम है वो बिल्कुल बंद तो नहीं। अगर बिल्कुल बंद है तो आपने उस मोबाइल की वॉल्यूम को अप कर लेना है। इस तरीके से करने के बाद आपने व्हाट्सएप का स्टेटस देखना है, मे बी आपकी आवाज़ का जो प्रॉब्लम है वो हट जाए। दूसरा तरीका ये होता है कि आपके मोबाइल में एक ऑप्शन होता है डू नॉट डिस्टर्ब। आपने इस ऑप्शन पे क्लिक करके देख लेना कहीं ये ऑप्शन ऑन तो नहीं। अगर फोकस लगा हुआ है फिर तो ठीक है, अगर ये डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन लगा हुआ है आपने इस ऑप्शन को बंद कर लेना है। यहाँ से मेरा जो ऑन है मैं इसको बंद कर लेना हूँ। बंद करने के बाद आपने देख लेना है आपका प्रॉब्लम हटा है या नहीं। ये 2 तरीके होते हैं। यहाँ पे दूसरा तरीके की बात होगी। अब बात करते हैं तीसरा तरीका। कॉमनली मोस्टली लोगों को यही तरीका होता है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आया होता है। होता क्या है कि आपके जो आईफोन के साइड के ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं स्विच साइलेंट मोड का एक बटन होता है। अगर ये बटन आपका नीचे की जानिब है, इसको आप ऊपर की जानिब करके देखें तो आपका साइलेंट मोड जो है वो ऑन हो जाएगा। मे भी इस अगर साइलेंट मोड ऑफ हो तब आपके स्टेटस जो भी आप व्हाट्सएप पर किसी का देखते हैं तो आवाज़ नहीं आती। यहाँ पे देख सकते हैं मेरा नीचे की जानिब से मैंने ऊपर की जानिब किया है और यहाँ से जैसे ही ऊपर किया है यहाँ पे ऑन हो गया था, अब नीचे किया है ऑफ हो चुका है। यानी कि आपने इसको ऊपर की जानिब ऑफ ऑन करके देख लेना है कि आपके व्हाट्सएप का स्टेटस देखेंगे तो आपकी आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। यहाँ पे देख सकते हैं आप व्हाट्सएप के स्टेटस की मुझे आवाज़ आना शुरू हो गई। इस तरीके से आपने इस प्रॉब्लम को ठीक करना है। ये थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह अगली वीडियो में एक नए टॉपिक पर बात करेंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।